दोस्तों नमस्कार, मैं सविता मिश्रा अपने YouTube चैनल आरोग्यम एक्यूप्रेशर में आप सभी का स्वागत करती हूँ। मित्रों, कोविड-19 को लेकर माहौल चेंज हो गया है। चारों तरफ अफरा तफरी का माहौल बन गया है। कहीं कोई आइसोलेशन में है तो कहीं किसी को ऑक्सीजन की कमी है। कोई मामूली छींक, खांसी, जुकाम, बुखार को ही कोविड मान ले रहा है। ऐसे में हम चैनल के माध्यम से यह बताएंगे कि एक्यूप्रेशर के द्वारा घर में ही रहकर अपने मित्रों, दोस्तों, यहाँ तक कि जो लोग क्वारंटीन में हैं उन्हें कैसे प्रोटेक्ट किया जा सकता है। दोस्तों, इस वायरस ने हमारे लंग्स को ही हाईजैक कर लिया, जिसका परिणाम है कि ब्रह्मांड से मिलने वाली ऑक्सीजन को हम लोग नहीं ले पा रहे हैं। जीवन खतरे में दिखाई पड़ने लगता है। दोस्तों, मन के हारे हार, मन के जीते जीत। आज हम आपको अपने इन्हीं हाथों में फिंगर नंबर 1, फिंगर नंबर 2, 3 एवं 4 इन उंगलियों के ये बात जॉइंट है। इस बात जॉइंट पर अगर हम ब्लैक कलर का प्रयोग करते हैं तो यह हमें इन्फेक्शन से बचाएगा। ये ब्लैक कलर हम यहाँ यूज करेंगे आगे और पीछे। इस तरह से हम दोनों उंगलियों में करेंगे। ये ग्रीन कलर है। ग्रीन कलर का यूज हम करते हैं, ग्रीन कलर का यूज हम करते हैं दोनों उंगलियों में पित्त जॉइंट पर। तो इससे हमें बुखार में आराम मिलेगा। तथा लाइट ब्लू कलर, ये लाइट ब्लू कलर का यूज हम अगर ये कफ जॉइंट पर करते हैं, दोनों उंगलियों के कफ जॉइंट पर आगे और पीछे करते हैं, इससे हमें खांसी और जुकाम में आराम मिलेगा। दोस्तों, इसी के साथ साथ हमारे पास एक नेचुरो मेडिसिन है जिसे हम मारुति नंदन कहते हैं। यह जिसके पास रहते हैं उसकी रक्षा अवश्य होती है। हम इनका यूज करेंगे इस तरह से, दोनों हाथों में इस तरह से इसका यूज करेंगे आप, तो आप देखेंगे कि आपका स्वास्थ्य बहुत ही बेहतर हो गया है, बहुत ही अच्छा हो गया है। हम स्वस्थ हो जाएंगे, जल्दी ही स्वस्थ हो जाएंगे। दोस्तों, यह जन जागृति है। आप लाभ लें तथा दूसरों को भी लाभान्वित करें, जन जन तक पहुंचाएं। हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को अवश्य प्रेस करें। नमस्कार, धन्यवाद।